अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसे यूनानी प्लांट के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नेम है अडुल्सा। इसका साइंटिफिक नेम है आदादोड़ा वसिका, कॉमन नेम अडुल्सा या वसाका और इंग्लिश नेम मार्बल नट्स है और हिंदी में इसे अडुल्सा या बंसा कहा जाता है और यूनानी में इसे सांस के अमराज और बलगमी अमराज में इस्तेमाल किया जाता है। इसका काढ़ा बना कर लिया जा सकता है और ये प्लांट की पहचान है इसके सफ़ेद फूल और तकरीबन ये 2 से 3 फीट तक लंबा हो सकता है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आने वाली वीडियो में इंशाल्लाह।